हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कॉल पर जब स्पीकर ऑन कर रहे हैं तब आवाज़ जा रही है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आ जाएंगे तो अब यहाँ पर फ़ोन ऐप को ढूंढना है जिस ऐप से फ़ोन लगाते हैं। तो अब हम नीचे आते हैं और ऐप को ढूंढते हैं। देखिए यहाँ पर आ चुका है, इस ऐप पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर परमिशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और नीचे आ जाना है। और अब यहाँ पर चेक करना है कि कौन सी परमिशन अलाउ है और कौन सी परमिशन अलाउ नहीं है। जैसे कि यहाँ पर लिखा है नॉट अलाउ, इसके नीचे जो भी परमिशन है अलाउ नहीं है। तो देखिए इन परमिशन को अलाउ करना है तो इसके लिए इन पर क्लिक करना है और अब ऊपर अलाउ का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है और बैक आ जाना है। और इसी तरह जो भी परमिशन अलाउ नहीं रहेगी उस परमिशन को अलाउ कर देना। तो अब देखिए हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक। तो देखिए इसी सेटिंग्स में ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का, तो इस पर क्लिक करना है और अब यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। और ऐसा करने से फ़ोन से कोई भी नंबर डिलीट नहीं होगा। और अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर। और अब फ़ोन का जो पावर बटन है, जिस बटन से मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ समय तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो फ़ोन स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। और ऐसा करने से फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। फ़ोन के नेटवर्क सेटिंग में और सिस्टम सेटिंग में अगर कोई प्रॉब्लम रहेगी तो ठीक हो जाएगी। अब इतना करने के बाद जब भी आप कॉल पर बात करेंगे तो बिना स्पीकर ऑन किए आपकी आवाज़ जाएगी और उधर से आवाज़ आएगी भी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस तरह सही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।